दोस्तों नमस्कार। मैं वैद्य शशिकांत राय प्रयागराज से। जैसे कल मैंने बताया था कि हम लोग धारणीय अधारणीय वेगों पे बात करेंगे, और कल हमने मूत्र के वेगों पे बात कर रही थी कि जो जिसका धारण नहीं करना चाहिए वो नेचुरल अर्जेस हैं। तो ये नेचुरल अर्जेस शास्त्रों में 13 प्रकार के बताए गए हैं। ऐसे ही नेचुरल अर्जेस, अभी आपको आवाजें आ रही होंगी जो कि मैं चैम्बर में हूँ, और इन आवाजों को मैं रोक नहीं सकता हूँ क्योंकि कहीं मेंडिंग चल रही है, कहीं काम चल रहा है, और ये मेरा चैम्बर है। तो आप लोग इसको बियर करिएगा। और मेन तथ्य ये है कि आज जो मैं बात करने जा रहा हूं, जो आधारणीय वेग बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है छींक का वेग, स्नीजिंग। जो छींके आती हैं उसके वेग रोकने के लिए और रोकने से क्या परेशानियां होती हैं। देखिए, ये मॉडर्न डेज कल्चर है। आपने देखा होगा कि कहीं भी जाते हैं वो सब आधारणीय वेग है, नेचुरल वेग है। टीचर्स कहती हैं या कहीं सोसाइटी में रहते हैं कि खांसी आए तो मुंह पे हाथ रख लीजिए, छींक आए तो दबा दीजिए रुमाल रख के। अगर आपको इवन यॉर्निंग आए, आपको मतलब जम्हाई भी आए, तो आप उसको रोक लीजिए। लेकिन आपको मालूम है इतनी बड़ी बड़ी परेशानियां होती हैं और असाध्य टाइप हो जाती हैं जिसका कोई सोल्यूशन नहीं होता है। जो लोगों को इनकी लत पड़ी रहती है वो परेशान हो जाते हैं, और डॉक्टर्स वैद्य चाहते हुए भी इनकी चिकित्सा नहीं कर पाते हैं। आज मैं आपको जो बताने जा रहा हूं वो है छींक का वेग। छींक, आप जानते हैं, नाक से एक ऐसा तरल पदार्थ आना, एक ऐसा रिफ्लेक्स आना, और नासिका ही जो है वो ब्रेन का कनेक्शन है। कोई भी चीज हम मानते हैं, जैसे नाक के द्वारा ही, नासा द्वार के द्वारा ही हम लोग को दवाइयां डालते हैं जो कि हमारे गले में, ब्रेन में, आंखों को कनेक्ट करती है। अगर हम कहीं ये चीजें रोकते हैं तो इसका असर, इम्पैक्ट हमारे गले में, हमारी आंखों पे, हमारे ब्रेन में पड़ेगा। मुख्य रूप से कौन कौन सी चीजें हैं जो दिखती हैं, और आप अपने आप को इन बातों से रेजोनेट भी कर सकते हैं। पहला चीज है, एक बीमारी होती है मान्य स्तंभ, टॉर्टिकोलिस, गर्दन में जकड़न आ जाना। अगर छींक रोकेंगे, अचानक गर्दन में जकड़न आ सकती है जो एक परेशानी का बहुत बड़ा कारण हो सकता है। दूसरा, माइग्रेन, सर दर्द। अगर ये छींक रोकने की बीमारी होगी, निश्चित जिसको छींक आती है वो रोकने की चेष्टा करेगा, तो वात उसका कहीं ना कहीं अवरुद्ध होगा, और पित्त के साथ मिलकर, क्योंकि सर दर्द जो है वो कहीं ना कहीं पेट से, गॉल ब्लैडर से, वो उसका लुक होता है, उसके सामंजस्य होता है, वो उसका समवाय संबंध होता है। इस पे मैं बाद में बात करूंगा। लेकिन छींक से रोकने में पहला मैंने बताया मान्य स्तंभ, टॉर्टिकोलिस। दूसरा जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ जाएगी वो आ जाएगी माइग्रेन, सर में दर्द होना। आप समझ सकते हैं कितनी परेशानी होती है माइग्रेन। मॉडर्न साइंस, जो आजकल की साइंस है, वो कहती असाध्य। मैं इसी की बात कर रहा था, क्योंकि ये जो नेचुरल वेग्स हैं इनको नेचर की तरफ आने दीजिए, इनको रोकिए मत। तीसरा जो सबसे बड़ी चीज हो सकती है, वो मैंने अपने चैम्बर्स में देखा। जब हिस्ट्री लेता हूँ, हाँ साहब छींक आती थी और मैं बहुत ज्यादा परेशानी बढ़ गई, तो मैं कई बार छींक रोकता था तो उनको फेशियल पैरालिसिस हो जाता है। फेशियल पैरालिसिस हो जाता है, अर्दित जिसको कहते हैं, वात, अर्दित, आधा मुंह का पार्ट, कैवर्नस साइनस वगैरह जो होती हैं वो डिस्टर्ब होती हैं, तो फेशियल पैरालिसिस होता है। और आप जानते हैं फेशियल पैरालिसिस में क्या होता है। और जो सबसे बड़ी बात आती है कि जब भी आप रोकेंगे साइनस का, जो आप फ्लूइड जब रोकते हैं, नहीं आने देते हैं, रोकते हैं, तो उसका इम्पैक्ट आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन पे भी पड़ता है, क्योंकि वो आपके कहीं भी ज्ञानेंद्रियां हैं उन पे उसका असर पड़ता है। तो दोस्तों, छींक, स्नीजिंग एक ऐसा चीज है आजकल की, क्योंकि मौसम बदल रहा है, छींक आ रही है। मैंने जैसे कल भी बोला था, मेरी आवाज बैठी हुई है, लेकिन कोशिश करता हूं कि इसको रोकूं नहीं। कल एक और आधारणीय वेगों के साथ आपके पास में आऊंगा, और कल मैं बात करूंगा, आपको बताऊं, वमन, उल्टी का वेग भी नहीं रोकना चाहिए। कल उस पर मैं बात करूंगा, और मैं चाहूंगा कि हमारा ये छोटी छोटी जो मैसेजेस हैं, छोटी छोटी जो टिप्स हैं, इसको आप लोग आगे शेयर करिए, क्योंकि
भारत की इस आयुर्वेद चिकित्सा पद्धति को बहुत आगे जाना है, क्योंकि अगर ये आयुर्वेद बढ़ेगा तो हमारे देश का, हमारे राष्ट्र का, हमारे घर का, हमारे परिवार का स्वास्थ्य बढ़ेगा, क्योंकि ये वेलनेस साइंस है। तो आज हमने बताया छींक, स्नीजिंग का वेट रोकने से क्या हो सकता है। अगर जो रोकते हैं, आप प्लीज इसको रोकना बंद कर दीजिए, बच्चों को भी बंद करा दीजिए। आपने देखा स्कूलों में भी रुमाल बांध के बेटा छींक आए दबा दें। इस तरीके के वेगों को रोकने के लिए मना कीजिए समाज में और इन बात को फैलाइए। ठीक है दोस्तों, कल फिर आपके साथ मिलूंगा किसी और टॉपिक के साथ। नमस्कार, थैंक यू।